ये एमरॉक्स एलएक्स सिरप है। इसमें लीवोसल्बटामॉल सल्फेट, एमरॉक्सोल हाइड्रोक्लोराइड एंड गुआफाइनेशिन सिरप मतलब कंपोजिशन है। ये सिरप को हम जब किसी को गीली खांसी आती है तो गीली खांसी में हम यूज कर सकते हैं। और भी आते हैं जैसे ग्रिलेंटस भी आता है, बेनाड्रिल भी आता है और टस्क्यू भी आता है। लेकिन उन सब में इसमें जो कंपोजिशन है लीवोसल्बटामॉल सल्फेट वही उन सारे सिरपों में कंपोजिशन होता है। तो इसको हम वेट कफ अर्थात गीली की खांसी में प्रयोग करते हैं और ऐसी खांसी जिसमें गीली खांसी के साथ साथ सांस भी चलती है। थैंक यू।